एक इंसान जिसे आई थी 68 साल तक हिचकी। जी हाँ दोस्तों, मैंने पी नहीं है, उसे 68 साल तक हिचकी आई थी। दोस्तों उसका नाम है चार्ल्स एस्बॉर्न। दोस्तों उस पर 1922 में एक पिग गिरा था। तब से उसकी हिचकी स्टार्ट हो गई कि वो हिचकी 68 साल तक चली थी और ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया। तो आखिर हमें हिचकी आती क्यों है और जब हिचकी आती है तो हमारे शरीर में क्या होता है? दोस्तों हमारे यहाँ ऐसा मानना है कि जब कोई आपको याद करता है तब हमें हिचकी आती है, मगर ऐसा होता तो मेरे क्रश की हिचकी कभी रुकती ही नहीं। दोस्तों हिचकी कभी भी और किसी भी कारण से आ सकती है, जैसे कि तेज़ खाना खाना और तेज़ पानी पीना और बहुत ज़्यादा हंसना और बहुत ज़्यादा रोना और पेट में बहुत ज़्यादा हवा जाने से भी हिचकी आ सकती है। हिचकी आती है तब हमारे शरीर में क्या होता है, आइए जानते हैं। दोस्तों हमारे फेफड़ों के नीचे एक डायाफ्राम होता है, वो सिकुड़ता और फूलता है। जब वो सिकुड़ता है तब हवा अंदर आती है और जब वो फूलता है तब हवा बाहर जाती है और ये हमारा दिमाग कंट्रोल करता है। पर दोस्तों कभी कभी ऐसा होता है कि हमारा डायाफ्राम बहुत ज़्यादा सिकुड़ जाता है और पेट के अंदर बहुत ज़्यादा हवा आ जाती है। तब हमारे गले में मौजूद वोकल कॉर्ड्स खुलता और बंद हो जाता है और जब वो वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाता है तब हिच जैसी आवाज़ आती है और यही हिचकी की आवाज़ होती है। इस तरह हमें हिचकी आती है। दोस्तों अब जानते हैं हिचकी बंद करने के कुछ उपाय के बारे में। हिचकी बंद करने के लिए कई तरह के उपाय ट्राई किए जाते हैं, जैसे कि सांस रोके रखना, बहुत सारा पानी पीना और पेपर बैग में हवा भरना। हमारे यहाँ एक उपाय बहुत फेमस है कि किसी को डराने से उसकी हिचकी बंद हो जाती है। मेरे पापा को एक बार बहुत हिचकी आ रही थी, तब मैंने ये ट्राई किया था। मैंने उन्हें डराने के लिए उन पर एक मकड़ी फेंकी थी। दोस्तों इससे उनकी हिचकी तो बंद नहीं हुई, पर बाद में मेरी सांसें बंद होते होते रह गई। दोस्तों कमेंट करके बताइए आपके यहाँ हिचकी को रोकने के लिए कौन कौन से उपाय ट्राई किए जाते हैं। दोस्तों ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी चैनल पर जाकर हमारे बाकी के वीडियो भी चेक कर सकते हैं। दोस्तों लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट कीजिए। थैंक यू सो मच वीडियो देखने के लिए।